एक लड़की ने बस छींक मारी और उसका सिर तुरंत शरीर से अलग होकर गिर गया। इससे भी ज्यादा डरावनी बात यह थी कि उसकी गर्दन रबर की तरह लंबी हो सकती थी और उसकी आंखें दीवारों पर अलग अलग होकर नजर आ रही थी। सीबीए डर के मारे कांप उठी और वहां से भागना चाहती थी, लेकिन वह राक्षस उसे जाने ही नहीं दे रहा था। वह चाहे जितना भी भागे उसकी पकड़ से बाहर नहीं जा पा रही थी। जैसे ही वह दरवाजे तक पहुंचने वाली थी, राक्षस ने अचानक हमला कर दिया और उसकी गर्दन को जोर से जकड़ लिया। सीबीए का दम घुटने लगा, लेकिन सौभाग्य से वह उन लोगों को नुकसान नहीं पहुंचाता जिनके पास सुरक्षा होती है। तभी दरवाजे के बाहर अचानक एक तेज सफेद रोशनी चमकी और हर तरफ बड़ी छोटी आंखें नजर आने लगी। घबराहट में उसने पूरी ताकत लगाई, खुद को छुड़ाया और तेजी से भागी। लेकिन जैसे ही उसने दरवाजा खोला, बाहर एक विशालकाय दैत्य खड़ा था। कुछ समझ पाती उससे पहले ही उस दैत्य ने उस पर जोर से सांस छोड़ी, जिसकी बदबू से उसके हाथ पैर ढीले पड़ गए। मौका पाकर राक्षस फिर से उस पर हमला करने ही वाला था। तभी दैत्य ने और जोर से सांस छोड़ी और राक्षस वहीं का वहीं जड़ हो गया। लेकिन सीबीए भी उस तेज हवा को सह नहीं पाई और पहाड़ी से लुढ़कती हुई नीचे गिर गई। इस तरह वह किसी तरह अपनी जान बचाकर वहां से निकल पाई।